So welcome all. We are today going for the next topic after sorting network, bitonic sorting network. Okay. So bitonic sorting network means what? It is again the type of network that is used for the sorting, but it is only applicable if the sequence is bitonic sequence. So first of all, you must understand what do you mean by the bitonic sequence. Fine. A sequence that is monotonically increases and then decreases, or can be circular shifted to become monotonically increasing and then monotonically decreasing sequence, that sequence is called as a bitonic sequence. For example, 1 4 6 8 3 2, this sequence is bitonic sequence or not? ये अभी हमको डिसाइड करना है कि 1 4 6 8 3 2 ये बायटोनिक सीक्वेंस है या नहीं है. तो हम पहले ऑब्जर्व करेंगे वेदर इट इज़ इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग सीक्वेंस. सो 1 इज ऑलवेज लेस देन 4, 4 इज लेस देन 6, 6 इज लेस देन 3 एंड आफ्टर दैट 8 इज ग्रेटर देन 3. दैट मीन्स इट इज द फर्स्ट हाफ, दैट इज फर्स्ट फोर एलिमेंट्स आर ascending in the ascending order, and after 3, from 3 onwards they are in the descending order. That means they are first of all monotonically increasing and then monotonically decreasing. That means what is the meaning of monotonically? It is in the ascending order. Monotonically increasing means it is in the ascending order, and monotonically decreasing means it is in the descending order. That means a sequence, ऐसा bitonic, ऐसा sequence जो either monotonically increase हो रहा है, मतलब ascending order में है पहले, उसके बाद वो descending order में जा रहा है, या vice versa, that means पहले वो descending order में है और उसके बाद वो ascending order में जा रहा है, वो sequence को हम बोलेंगे bitonic sequence. Like 1 4 6 8 3 2, first four elements are monotonically increasing, that means they are in the ascending order, and from 3 onwards they are in the descending order. That's why this sequence is called as a bitonic sequence. Fine. Next example, 9 8 3 2 4 6. 9 8 3 2 4 6. Now 9 is greater than 8, 8 is greater than 3, 3 is greater than 2. That means this first four elements are in the descending order and last two elements are in the ascending order. Why? Because after 4 or 4 onwards we are having the ascending order sequences. That means 4 is less than 6. That means ये जो दूसरा sequence है वो कौन से order में है? पहले वो decreasing order में है, और उसके बाद वो चार fourth, that is 4 and 6, that means 4 element के बाद वो कौन सा order है? ascending order है. That's why this sequence is called as a bitonic sequence. Fine. If you want to again go in the deep of bitonic sequence, then you can view my previous video lecture. That is, I explained separately what do you mean by bitonic sequence. Now, बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क का दूसरा पार्ट है हाफ क्लीनर. सो वेन एवर वी वॉन्ट टू इम्प्लीमेंट द बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क, देर इज अ रोल ऑफ हाफ क्लीनर. जब कभी भी आपको बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क इम्प्लीमेंट करना पड़ता है, बाय डिफॉल्ट वो तो वायर्स और क्लीनर, वायर्स और कंपेरेटर से ही बनेगा. दैट इज बिकॉज सॉर्टिंग नेटवर्क बेसिकली बिल्ड अप ऑफ टू एलिमेंट, फर्स्ट इज द वायर एंड सेकेंड इज द हाफ क्लीनर. ठीक है, सेकेंड इज द क्लीनर. ठीक है, सो उसके बाद हमको पहले देखना है कि बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क हम कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं. बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ हाफ क्लीनर. जैसे हम अभी नेक्स्ट स्लाइड पे जा रहे हैं, देखो बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क हमारा बन रहा है. सबसे पहला एलिमेंट कौन सा है? उसमें हाफ क्लीनर है, और उसके बाद रिकर्सिवली हम बायटोनिक सॉर्टर ऑफ ऑर्डर n बाई टू उसके ऊपर लगा रहे हैं. तो सबसे पहले हमको कौन सा एलिमेंट समझना पड़ेगा? व्हाट डू वी मीन बाय हाफ क्लीनर. ठीक है, व्हाट डू वी मीन बाय हाफ क्लीनर. देन वी कैन व्हाट कैन बी द इनपुट्स ऑफ हाफ क्लीनर एंड व्हाट आउटपुट इट विल प्रोड्यूस फ्रॉम द हाफ क्लीनर. मतलब हमको हाफ क्लीनर का वर्किंग समझना पड़ेगा.
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हाफ क्लीनर होता क्या है. यस, हाफ क्लीनर. अ बायटोनिक सॉर्टर इज कंपोज्ड ऑफ सेवरल स्टेजेस, ईच ऑफ विच इज कॉल्ड एज हाफ क्लीनर. ठीक है, सो हाफ क्लीनर मतलब क्या होता है? इट इज नथिंग बट क्लीनिंग ऑफ द एलिमेंट. व्हाट आई मीन बाय क्लीनिंग? इट इज रीअरेंजिंग ऑफ द एलिमेंट एट द फर्स्ट हाफ और एट द सेकेंड हाफ और फॉर द होल हाफ. इट इज कॉल्ड एज हाफ क्लीनर. ठीक है, अब हाफ क्लीनर, हाफ क्लीनर बायटोनिक सॉर्टर के लिए हमेशा हमको नंबर ऑफ स्टेजेस ऑफ द हाफ क्लीनर लगेंगे. जब अभी हमने देखा कि उसका जो पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन था बायटोनिक सॉर्टर का, उसमें सबसे पहला एलिमेंट कौन सा था? हाफ क्लीनर. ठीक है, तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा हाफ क्लीनर क्या होता है. तो हाफ क्लीनर कहाँ पे यूज होता है? हाफ क्लीनर हमेशा फर्स्ट हाफ ऑफ द बायटोनिक सॉर्टर, दैट मीन्स इनिशियल स्टेज, इनिशियल डेप्थ ऑफ द बायटोनिक सॉर्टर में हम इसको अप्लाई करते हैं. ठीक है, हाफ क्लीनर इज कंपैरिजन नेटवर्क ऑफ डेप्थ वन. सो हमने अभी भी इसके पहले देखा है इंट्रोडक्शन ऑफ सॉर्टिंग नेटवर्क में कि सॉर्टिंग नेटवर्क इज अगेन कॉल्ड एज अ कंपैरिजन नेटवर्क. अनदर नेम ऑफ सॉर्टिंग नेटवर्क इज कंपैरिजन नेटवर्क. ठीक है, सो हाफ क्लीनर इज अ कंपैरिजन नेटवर्क ऑफ डेप्थ वन. तो हाफ क्लीनर की हमेशा डेप्थ क्या रहेगी? वन. सो मैंने इसके पहले वीडियो लेक्चर में आपको बताया व्हाट डू यू मीन बाय डेप्थ वन. सो डेप्थ, पहले फिर से मैं इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ. डेप्थ वन मीन्स व्हाट? वी आर कंपेयरिंग हियर एलिमेंट वन एट अ टाइम एंड इट इज पैरेलली, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज अ डेप्थ वन. ठीक है, सो नेक्स्ट इज व्हेन द बायटोनिक सीक्वेंस ऑफ जीरो एंड वन इज अप्लाइड टू एज इनपुट टू द हाफ क्लीनर. मतलब जब कभी भी हम जीरो एंड वन का सीक्वेंस, मतलब नंबर ऑफ बायटोनिक सीक्वेंसेस अप्लाई करेंगे टू द हाफ क्लीनर विल प्रोड्यूस एन आउटपुट सीक्वेंस विच इज स्मॉलर वैल्यूज इन द टॉप हाफ, लार्जर वैल्यूज इन द बॉटम हाफ और बोथ हाफ्स आर बायटोनिक हाफ. ठीक है, मतलब जब कभी भी हम बायटोनिक क्लीनर, बायटोनिक सीक्वेंसेस ऑफ जीरोज एंड वन अप्लाई करेंगे टू द फर्स्ट स्टेज ऑफ बायटोनिक सॉर्टर, दैट इज हाफ क्लीनर, द हाफ क्लीनर विल प्रोड्यूस लार्जर नंबर ऑफ एलिमेंट्स. दैट मीन्स उसकी वैल्यूज जो फर्स्ट हाफ में रहेगी वो लार्जर रहेगी, जो फर्स्ट हाफ में वैल्यूज रहेगी वो स्मॉलर रहेगी, उसकी जो वैल्यूज रहेगी बॉटम हाफ में वो लार्जर रहेगी. दैट मीन्स दे आर अरेंज्ड इन द बायटोनिक सीक्वेंस. फाइन, सो दिस इज कॉल्ड एज द हाफ क्लीनर. सो हम देखते हैं हाफ क्लीनर, जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं कि बायटोनिक सीक्वेंसेस आर अप्लाइड टू द हाफ क्लीनर. ठीक है, सो जीरो, हियर एलिमेंट्स आर 0, 0, 1, 1, 1 and 000. दीज आर द 8 नंबर ऑफ एलिमेंट्स दैट आर अप्लाइड टू द हाफ क्लीनर. ठीक है, तो हाफ क्लीनर अभी कैसा काम करता है? देखो यहाँ पे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. ठीक है, सो डिवाइड इट बाय 2. सो डिवाइडेड बाय 2. सो इट इज मेकिंग अ ग्रुप ऑफ 2. बिकॉज 8 इज डिवाइडेड बाय 2, इट इज मेकिंग अ ग्रुप ऑफ 2. दैट इज फर्स्ट 4 एलिमेंट, दैट इज 0, 0, 1, 1 एंड लास्ट 4 एलिमेंट. दैट मीन्स इट इज मेकिंग 1, 2, 3, 4, फर्स्ट 4, 1, 2, 3, 4. दिस इज सेकेंड हाफ. ठीक है, सो ये रहेगा आपका फर्स्ट हाफ, ये रहेगा आपका सेकेंड हाफ. ठीक है, अब इसको आपको इम्प्लीमेंट कैसे करना है? हाफ क्लीनर को हमको इम्प्लीमेंट करना है इन द ग्रुप ऑफ टू, बिकॉज नंबर ऑफ, टोटल नंबर ऑफ इनपुट कितने हैं इसमें? 8 है. ठीक है, तो इसको आपको डिवाइड करना पड़ेगा बाय 2 से. तो पहले ग्रुप में आएंगे पहले 4 और दूसरे ग्रुप में आएंगे दूसरे 4. तो 0, 0, 1, 1 इट बिकम्स इन द फर्स्ट ग्रुप, 1, 1, 0, 0, 0 इट बिकम्स इन द सेकेंड ग्रुप. ठीक है, अब फर्स्ट ग्रुप का जो पहला एलिमेंट है, मतलब कनेक्टिविटी कैसे करने, कंपैरेटर जो वर्टिकल लाइन्स है वो कैसे दिखाने हैं? देखो पहले ग्रुप का जो पहला एलिमेंट है वो दूसरे ग्रुप के पहले एलिमेंट के साथ कंपेयर करो. ठीक है, मतलब उसमें कनेक्टिविटी दिखाओ. मतलब जीरो जीरो एलिमेंट जो पहला एलिमेंट है पहले ग्रुप के ग्रुप में, वो दूसरा एलिमेंट जो है वन, दूसरे पहला एलिमेंट जो है दूसरे ग्रुप का, दैट इज़ वन, उसके साथ उसको कनेक्ट करो. ठीक है,
वैसे ही जो दूसरा एलिमेंट है पहले ग्रुप का, दूसरा एलिमेंट जो है पहले ग्रुप का, वही एलिमेंट लो और वो एलिमेंट को आपको कनेक्ट करना है दूसरे ग्रुप के दूसरे एलिमेंट के साथ। सिमिलरली तीसरा एलिमेंट जो है पहले ग्रुप का, उसको दूसरे ग्रुप के तीसरे एलिमेंट के साथ कनेक्ट करो। चौथा एलिमेंट जो है आपका पहले ग्रुप का, उसको दूसरे ग्रुप के चौथे एलिमेंट के साथ कनेक्ट करो। मतलब देखो फिर से एक बार, पहले एलिमेंट ऑफ फर्स्ट ग्रुप, कनेक्ट इट विद द ग्रुप टू का फर्स्ट एलिमेंट, ग्रुप वन का जो दूसरा एलिमेंट है उसको कनेक्ट करो ग्रुप टू के दूसरे एलिमेंट के साथ, ग्रुप पहले का जो तीसरा एलिमेंट है उसको कनेक्ट करो ग्रुप दूसरे के तीसरे एलिमेंट के साथ, और इसका जो एलिमेंट है दैट इज फोर्थ एलिमेंट ऑफ द फर्स्ट ग्रुप कनेक्टेड विद द फोर्थ एलिमेंट ऑफ द सेकेंड ग्रुप। ठीक है, अब इसको कंपेयर करो, मतलब द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ आर फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द सेकेंड ग्रुप। सो जीरो और वन इसको कंपेयर करो मीन एंड मैक्स, मतलब जो अपना कंपेरेटर बेसिक जो नेटवर्क था मीन एंड मैक्स को लेके। सो जीरो एंड वन के साथ कंपेयर करो, तो जीरो इज लेस दैट्स वाई इट बिकम्स ऑन द अपर साइड, मतलब उसका आउटपुट क्या आएगा जीरो, और यहाँ पे इसका आउटपुट क्या आएगा वन, बिकॉज दे आर ऑलरेडी सॉर्टेड। ठीक है, वैसे ही यहाँ पे देखो दूसरा एलिमेंट जो था दूसरे ग्रुप का उसको कंपेयर करो दूसरा एलिमेंट जो था दूसरे ग्रुप के साथ, जो दूसरा एलिमेंट है पहले ग्रुप का उसको कंपेयर करो दूसरा एलिमेंट जो था दूसरे ग्रुप के साथ, तो जीरो इज अगेन कंपेयर विद द जीरो, दे आर सेम। ठीक है, तो दे बिकम्स एज इट इज व्हाट्स एवर द आउटपुट दे आर हैविंग। ठीक है, नेक्स्ट देखो आप तीसरा एलिमेंट जो है पहले ग्रुप का उसको कंपेयर करो तीसरा एलिमेंट जो दूसरे ग्रुप का है उसके साथ, दैट मीन्स वन इज कंपेयर विद द जीरो। ठीक है, सो यहाँ पे मिनिमम कौन है वो ऊपर जाएगा, मिनिमम इज वन एंड जीरो में मिनिमम कौन है जीरो, सो इट बिकम्स देयर ऑन द अपर साइड दैट मीन्स हियर एंड वन इट बिकम्स हियर। ठीक है, उसके बाद देखो जो चौथा एलिमेंट है पहले ग्रुप का उसको कंपेयर करो चौथा एलिमेंट जो है दूसरे ग्रुप के साथ, दैट इज वन एंड जीरो, अगेन सॉर्टिंग होकर बिकॉज वन इज मिनिमम जीरो, वन एंड जीरो में मिनिमम कौन है जीरो। ठीक है, तो जीरो ऊपर जाएगा और वन कहाँ आएगा नीचे आएगा। ठीक है, सो आप यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे लिखा है बाइटोनिक क्लीन एंड बाइटोनिक, यहाँ पे देखो फिर से अनादर एलिमेंट लिए हुए हैं, अनादर कॉम्बिनेशन लिया हुआ है, और यहाँ पे सेम अप्लाई हम कर रहे हैं हाफ क्लीनर। ठीक है, तो हाफ क्लीनर अप्लाई करने के बाद मुझको कुछ आउटपुट मिल रहा है सेम हियर। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे 8 एलिमेंट्स है और यहाँ पे हमने फिर से उसमें कंपेरेटर डाला हुआ है, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो क्या है वायर्स है, वर्टिकल लाइंस क्या है कंपेरेटर है, मतलब 0 और 1 के बीच में हम क्या कर रहे हैं कंपेयर कर रहे हैं। यहाँ पे देखो 0 अगेन 1 के बीच में हम कंपेयर कर रहे हैं एंड शो ऑन। ठीक है, यहाँ पे कनेक्टिविटी वैसे ही दिखानी है, फिर से आपको ये जो 8 एलिमेंट्स है उसको डिवाइड बाय 2 करना है, तो पहले ग्रुप में अपने जाएंगे पहले 4 और दूसरे ग्रुप में जाएंगे दूसरे 4। ठीक है, सो पहले 4 वाले जो एलिमेंट है मतलब फर्स्ट एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप अगेन कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप। नेक्स्ट इज फर्स्ट सेकेंड एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप। ठीक है, थर्ड एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द थर्ड एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप, एंड फोर्थ एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द फोर्थ एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप एंड सो ऑन। ठीक है, वैसे ही अगर यहाँ पे अगर 8 की जगह 16 रहते तो पहला अपना क्या बनता फर्स्ट 8 बनते और दूसरे 8 बनते, दैट मीन्स यू हैव टू डिवाइड इट बाय 2। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ऑब्जर्व करो, ऊपर लिखा हुआ है बाइटोनिक क्लीन और नीचे है बाइटोनिक। सो व्हाट डू यू मीन बाय बाइटोनिक क्लीन, इफ द एनी ऑफ द हाफ इन द हाफ क्लीनर बिकम्स ऑल जीरोज और ऑल वंस, एनी ऑफ द हाफ अगेन एनी ऑफ द हाफ इन द हाफ क्लीनर बिकम्स आउटपुट बिकम्स ऑल जीरो, जैसे यहाँ पे देखो पूरे जीरोज आए हैं और यहाँ पे देखो पूरे वन आए हैं, मतलब कोई भी एक हाफ में अगर या ऑल हाफ में आपको अगर पूरे जीरो मिल रहे हैं या पूरे वन मिल रहे हैं तो वो हाफ को हम क्या बोलेंगे बाइटोनिक क्लीन, वो हाफ को हम क्या बोलेंगे बाइटोनिक क्लीन। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखो ये पूरे जो पहला हाफ था अपना पहले 4 एलिमेंट जो थे ये पूरे क्या हो गए हैं जीरो, और यहाँ पे देखो जो लास्ट 4 एलिमेंट है वो पूरे क्या हो गए हैं वन। ठीक है, तो ये हाफ को हम क्या बोल रहे हैं बाइटोनिक क्लीन। ठीक है,
और रेस्ट ऑफ द हाफ विच इज द कॉम्बिनेशन ऑफ वन एंड जीरो दैट बिकम्स द बायटोनिक. जैसे यहाँ पे है, ये है बायटोनिक, यहाँ पे ये क्या है बायटोनिक. ठीक है, सो दिस इज कॉल्ड एज द हाफ क्लीनर वर्किंग. नाउ इन डिटेल वी विल सी. जैसे यहाँ पे देखो बायटोनिक क्लीन दिया हुआ है, हाफ क्लीनर ऑफ एट एलिमेंट्स आर देयर. सो हियर एट एलिमेंट्स आर गिवन लाइक दिस. ठीक है, उसके ऊपर हमने क्या किया, सबसे पहले तो हमने इसको n बाय टू किया. n बाय टू मतलब 1, 2, 3 एंड 4. पहले फोर एलिमेंट ये हो गए और दूसरे फोर ये एलिमेंट हो गए. उसके बाद हमने उसको कनेक्ट किया है. ठीक है, और कनेक्ट करने के बाद हमने उसके ऊपर कंपैरेटर नेटवर्क का लॉजिक लगाया है. मतलब द फर्स्ट एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप. ठीक है, एंड सो ऑन. वैसे हमको जब तक बायटोनिक क्लीन नहीं मिलता है एनी ऑफ द हाफ, हम तब तक ये प्रोसेस करते रहेंगे. सो दिस इज द वर्किंग ऑफ हाफ क्लीनर. आई होप यू अंडरस्टैंड. नाउ बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क में वही दिया हुआ है कि इफ द इनपुट टू द हाफ क्लीनर इज अ बायटोनिक सीक्वेंस ऑफ जीरोज एंड वन देन आउटपुट सेटिस्फाइज द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज. ठीक है, अगर आपने इनपुट दिया हाफ क्लीनर को जीरोज एंड वन का, तो आउटपुट उसमें आउटपुट की फॉलोइंग प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड होनी चाहिए. कौन सी ये प्रॉपर्टीज? वो बोथ द टॉप हाफ एंड बॉटम हाफ आर बायटोनिक. ठीक है, एक तो दोनों हाफ बायटोनिक रहे, या एवरी एलिमेंट इन द टॉप हाफ इज एट लीस्ट स्मॉल एज एवरी एलिमेंट इन द बॉटम हाफ. मतलब उसमें बायटोनिक सीक्वेंस उसने क्या करना चाहिए, फॉलो करना चाहिए. नेक्स्ट इज एट लीस्ट वन हाफ इज क्लीन. मतलब जो हमने अभी देखा कि एट लीस्ट वन हाफ इज बायटोनिक क्लीन. ठीक है, एंड दीज आर द प्रॉपर्टीज ऑफ बायटोनिक सॉर्ट हाफ क्लीनर. ठीक है, मतलब आउटपुट की ये तीन प्रॉपर्टीज होनी चाहिए. पहली कौन सी, एटलीस्ट टॉप हाफ एंड बॉटम हाफ कौन से होने चाहिए, बायटोनिक. ठीक है, दूसरा है एवरी एलिमेंट इन द टॉप हाफ इज एटलीस्ट एज स्मॉल एज एवरी एलिमेंट इन द बॉटम हाफ. मतलब अपर वाले एलिमेंट क्या होने चाहिए, आपके स्मॉल होने चाहिए बॉटम हाफ से. और वन हाफ इज एटलीस्ट क्लीन, मतलब बायटोनिक क्लीन होना चाहिए एक हाफ, कोई भी एक, तो टॉप हाफ नहीं तो बॉटम हाफ. ठीक है, सो what do you mean by bytonic sorter? If we apply recursively combination of half cleaner, मतलब ऐसे recursive combination आप half cleaner जैसे जैसे apply करते जाएंगे वैसे वैसे आपका क्या बनेगा, bytonic sorter बनेगा. मतलब bytonic sorter किससे बनता है, recursive combination of half cleaner से ही क्या बनता है, bytonic sorter बनता है. A network that sorts a bytonic sequence by using a recursive combination of the half cleaner that sort is called as a bytonic sort. ठीक है, सो अभी हम देखेंगे फर्स्ट स्टेज में आपको क्या अप्लाई करना है, हाफ क्लीनर. ठीक है, फर्स्ट स्टेज में आपको क्या अप्लाई करना है, हाफ क्लीनर. इंट्रोडक्शन जो अभी हमने ये वीडियो लेक्चर शुरू किया था तभी मैंने आपको बताया था कि हाफ बायटोनिक सॉर्टर कैसा रहेगा. तो पहले स्टेज में हमने देखा था कि वो हाफ क्लीनर रहेगा और दूसरे स्टेज में क्या करना है, उसको n बाय टू से फिर से डिवाइड करना है और उसके ऊपर आपको फिर से क्या लगाना है, हाफ क्लीनर ही लगाना है. ठीक है, सो अभी हम देखते हैं बायटोनिक सॉर्टर की डेप्थ होती है इफ n इज इक्वल टू वन. मतलब अगर आपका एक ही एलिमेंट है तो उसकी डेप्थ क्या रहेगी, जीरो. ठीक है, बट आपकी डेप्थ आपको अगर देखना है कि आपकी डेप्थ क्या है बायटोनिक सॉर्टर की, हमें कैलकुलेट करना है, तो उसका फॉर्मूला है, अगर मेरा एलिमेंट एक ही है, इफ एन इज इक्वल्स टू वन, नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं मेरे, एक ही है, तो आपकी डेप्थ क्या रहेगी, जीरो. जीरोथ लेवल पे ही वो खत्म हो जाएगा. ठीक है, अगर मेरे एन इज इक्वल्स टू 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 द पावर के एंड के इज ग्रेटर देन और इक्वल टू वन के पावर में है. ठीक है, तो मतलब टू स्क्वायर है, टू टू द पावर थ्री है, टू टू द पावर फोर है, तो आपकी डेप्थ क्या रहेगी, डी ऑफ एन बाय टू प्लस वन. डी ऑफ एन बाय टू प्लस वन मतलब इफ माय एन इज इक्वल टू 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 द पावर थ्री, सो एन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एट. सो डेप्थ क्या रहेगी मेरे, डी ऑफ फोर बाय टू, डी ऑफ फोर बाय टू प्लस वन. ठीक है, सो नेक्स्ट, सो बायटोनिक सॉर्टर हमको कैसे इम्प्लीमेंट करना है. तो पहले स्टेज में आपको क्या अप्लाई करना है, हाफ क्लीनर. हाफ क्लीनर प्रोसेस करने के बाद हमें कुछ ना कुछ यहाँ पे आउटपुट मिलेगा. ठीक है, वो आउटपुट को आपको क्या लगाना है, रिकर्सिवली बायटोनिक सॉर्टर्स ऑफ ऑर्डर n बाय टू लगाना है. ठीक है, तो आगे हम देखते हैं
एग्जाम्पल ऑफ बायटोनिक सॉर्टर कैसे हमने अप्लाई किया। तो पहले स्टेज में हमने क्या अप्लाई किया है, यहाँ पे हाफ क्लीनर अप्लाई किया है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं एलिमेंट्स कितने हैं। एलिमेंट्स आर हियर एट एलिमेंट्स है आपके। ठीक है, सो पहले हाफ में क्या जाएगा, एट एलिमेंट्स है तो n इज इक्वल टू एट बाय टू दैट इज फोर एंड फोर। तो पहले हाफ में आएंगे फर्स्ट फोर एलिमेंट दैट इज जीरो जीरो वन एंड वन, और सेकेंड हाफ में क्या आएगा वन जीरो जीरो जीरो। ठीक है, सो पहला एलिमेंट ऑफ द ग्रुप वन, पहला एलिमेंट ऑफ द ग्रुप वन मर्ज विथ और कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द ग्रुप टू। ठीक है, वैसे ही दूसरा एलिमेंट इन द ग्रुप वन मर्ज और कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द ग्रुप टू। ठीक है, वैसे ही तीसरा एलिमेंट इन द ग्रुप वन कंपेयर्ड विद द थर्ड एलिमेंट इन द ग्रुप टू, एंड फोर्थ एलिमेंट इन द ग्रुप वन कंपेयर विद द फोर्थ एलिमेंट इन द ग्रुप टू। ठीक है, उसके बाद हम कंपेयर करने के बाद हमें मिलेगा कुछ आउटपुट। कंपेयर करने के बाद जो आपकी वैल्यू है ये पहले दो एलिमेंट की वो क्या आएगी, जो मिनिमम वाली है वो ऊपर आएगी, जो मैक्सिमम वाली है वो नीचे आएगी। वैसे ही ये दो एलिमेंट हम कंपेयर करने के बाद जीरो एंड वन, जीरो एंड जीरो में कंपेयर करने के बाद मुझे कुछ आउटपुट मिलेगा, जो मिनिमम वैल्यू रहेगी वो यहाँ आएगी और जो मैक्सिमम वैल्यू रहेगी वो यहाँ आएगी। ठीक है, अगेन थर्ड एलिमेंट देखो, थर्ड एलिमेंट इन द ग्रुप वन कंपेयर विद द थर्ड एलिमेंट इन द ग्रुप टू। तो वन एंड जीरो को कंपेयर करने के बाद स्वैप होगा, क्योंकि वन इज ग्रेटर एज कम्पेयर टू जीरो। तो जो जीरो, जो स्मॉल वैल्यू वो ऊपर आएगी, दैट मीन्स जीरो ऊपर आएगा और वन नीचे जाएगा, और वन एंड जीरो को फिर से कंपेयर करने के बाद जीरो ऊपर आएगा और वन नीचे आएगा। ठीक है, तो पहला हाफ देखो क्या है मेरा, बायटोनिक क्लीन है। पहला हाफ क्या है मेरा, बायटोनिक क्लीन है, एंड सेकेंड हाफ क्या है मेरा, बायटोनिक है। ठीक है, अब ये जो रिसेंट आउटपुट है इसके ऊपर आपको क्या लगाना है, बायटोनिक सॉर्टर ऑफ एन बाय टू। मतलब ये जो पहले चार एलिमेंट है उसको फिर से डिवाइड करना है, इसको फिर से सब डिवाइड करना है, किसमें, एन बाय टू। मतलब ये चार 4 by 2 that is 2, मतलब अपना ग्रुप कितने का बनेगा अभी यहाँ पे, दो दो का। तो पहले दो और दूसरे दो, पहले दो और दूसरे दो, मतलब पहले ये जो दो जीरो है उसको एक ग्रुप में डालना है, एंड नेक्स्ट के जो दो जीरो है उसको दूसरे ग्रुप में डालना है। वैसे ही ये जो चार एलिमेंट है दैट इज n by 2, मतलब 4 by 2, 4 by 2 that becomes again 2, मतलब ये तीसरा ग्रुप बनेगा अपना। ठीक है, वन एंड जीरो का, और ये यहाँ पे ग्रुप बनेगा अगेन वन एंड वन का। ठीक है, अब यहाँ पे देखो सब डिवीजन हो रहा है। ठीक है, तो पहला ग्रुप का पहला एलिमेंट दैट मीन्स जीरो आज कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप। ठीक है, दैट मीन्स जीरो इज अगेन कंपेयर विद द जीरो, एंड नेक्स्ट इज जीरो दैट मीन्स सेकेंड एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप अगेन कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप। ठीक है, तो इसके बाद कंपेयर करने के बाद मुझे कुछ ना कुछ आउटपुट मिलेगा, अगेन इट इज ऑल जीरोज बिकॉज सारे क्या है, लेस ही है। ठीक है, तो सारे क्या है, लेस है और इक्वल है, तो इसलिए यहाँ पे मुझे पूरा आउटपुट क्या मिलेगा, जीरो। फिर से देखो नेक्स्ट हाफ बायटोनिक एन बाय टू में यहाँ पे दो बायटोनिक सॉर्टर हमने लगाए हैं, एन बाय टू एंड एन बाय टू। तो यहाँ पे फिर से मेरा कौन सा ग्रुप बनेगा, तीसरा ग्रुप, और यहाँ पे ये कौन सा ग्रुप बनेगा, मेरा चौथा ग्रुप। ठीक है, सो ये जो ग्रुप है, ये जो बायटोनिक सॉर्टर है, इसमें फिर से अप्लाई करो, फर्स्ट एलिमेंट इन द थर्ड ग्रुप कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द फोर्थ ग्रुप, सेकेंड एलिमेंट इन द फोर्थ ग्रुप थर्ड ग्रुप कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द फोर्थ ग्रुप। ठीक है, उसको कंपेयर करने के बाद फिर से मुझे कुछ ना कुछ आउटपुट मिलेगा। सो यहाँ पे देखो, सो यहाँ पे ऑल जीरोस मुझको मिल रहे हैं, और यहाँ पे फिर से क्या मिल रहा है, वन जीरो वन वन। ठीक है, उसके बाद फिर से इसके ऊपर क्या अप्लाई करो, बायटोनिक सॉर्टर ऑफ एन बाय टू। मतलब यहाँ पे फिर से मैंने क्या अप्लाई किया, बायटोनिक सॉर्टर ऑफ एन बाय टू। तो यहाँ पे एन मेरा कितना था, एन मेरा कितना था, एन इज ऑफ टू, क्योंकि यहाँ पे कितना मिला है मुझे, दो दो के ग्रुप बने हैं। ठीक है, कितने ग्रुप बने हैं, दो दो के ग्रुप बने। तो यहाँ पे पहले ग्रुप में कितने एलिमेंट है, एन बाय टू, पहले ग्रुप में कितने एलिमेंट है मेरे, दो को एलिमेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे एन बाय टू में क्या होगा, टू बाय टू दैट बिकम्स वन। मतलब सिंगल इंडिविजुअल एलिमेंट क्या बनेगा यहाँ पे, एक एक मेरा बायटोनिक सॉर्टर बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे पहला एलिमेंट क्या बिना, फर्स्ट एलिमेंट इज अगेन ग्रुप वन, सेकेंड एलिमेंट ग्रुप टू, थर्ड एलिमेंट ग्रुप वन, फोर्थ एलिमेंट ग्रुप टू, अगेन ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप वन, ग्रुप टू। ठीक है, तो यहाँ पे इंडिविजुअल क्या होगा, यहाँ पे कंपैरिजन होगा,
और यहाँ पे इंडिविजुअल कंपैरिजन होने के बाद मुझे एक सॉर्टेड आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको कब तक अप्लाई करना है, ये आपको जब तक आपको सॉर्टेड आउटपुट नहीं मिलते हैं तब तक ये रिकर्सिव बायटोनिक सॉर्टर में आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हाफ में आपको क्या अप्लाई करना है, हाफ क्लीनर, और दूसरे हाफ में आपको रिकर्सिव अप्लीकेशन ऑफ द बायटोनिक सॉर्टर ऑफ ऑर्डर एन बाय टू लेना है। तो एन आपको कैसे लेने हैं, जितने नंबर ऑफ एलिमेंट एक ग्रुप में है वो आपको एन लेना है। क्या लेना है, जितने नंबर ऑफ एलिमेंट आपके एक ग्रुप में है, जैसे यहाँ पे मेरे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट थे एक ग्रुप में, चार। यहाँ पे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट थे मेरे एक ग्रुप में, दो। और यहाँ पे कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है मेरे एक ग्रुप में, एक, ठीक है। सो दिस इज बायटोनिक सॉर्टिंग नेटवर्क प्रोसेसिंग और इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। वैसे हम एक बड़ा एग्जांपल देखते हैं, जैसे यहाँ पे है अपने एलिमेंट्स 3, 5, 8, 9, 10, 12, 14, 20, 95, 90, 60, 40, 35, 23, 18 and 0, ठीक है। ये मुझे किस में चाहिए, सॉर्टेड ऑर्डर में चाहिए, सो दैट मेरा फर्स्ट हाफ क्या रहेगा, स्मॉल एज कम्पेयर टू माई सेकेंड हाफ, ठीक है। अगेन ये कितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, 16, एन इज इक्वल टू हियर 16, ठीक है। सो एन इज इक्वल टू अगर मेरा 16 है तो इसके एन बाई टू, मतलब कितने कितने का एक ग्रुप बनेगा, 8 का पहला हाफ और दूसरा हाफ बनेगा मेरा 8 का, ठीक है। तो फर्स्ट एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप इज कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप, फर्स्ट एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द फर्स्ट एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप, अगेन सेकेंड एलिमेंट इन द फर्स्ट ग्रुप कंपेयर विद द सेकेंड एलिमेंट इन द सेकेंड ग्रुप एंड सो ऑन, ठीक है। उसके ऊपर फिर आपको क्या अप्लाई करना है, बायटोनिक सॉर्टर अप्लाई करना है, सॉर्टिंग नेटवर्क का लॉजिक अप्लाई करना है, जिसमें कंपैरिजन में मिनिमम वैल्यू टॉप पे आएगी और मैक्सिमम वैल्यू कहाँ जाएगी, जिसके साथ कंपेयर कर रहे हो दो एलिमेंट के साथ उसके लाइन में आएगी, दैट मीन्स उसके वायर्स में आएगी, ठीक है। वैसे ही जैसे मुझे ये आउटपुट मिला है पहले हाफ क्लीनर का, उसके बाद ये जो 8-8 एलिमेंट है उसको डिवाइड करो एन बाय टू में, तो मेरे कितने हो जाएंगे, एन बाय टू मतलब एक इसमें कितने थे मेरे 8, तो इसमें कितने हो जाएंगे, 4 का ग्रुप हो जाएगा, ठीक है। तो 4 का ग्रुप हो जाएगा, तो एक एलिमेंट में कितने आएंगे मेरे, 4 एलिमेंट आएंगे, मतलब 3, 5, 8 and 9 बिकम्स इन द फर्स्ट ग्रुप, 10, 12, 14 and 0 बिकम्स इन द सेकेंड ग्रुप। उसमें अगेन आपको कंपेयर करो, हाफ क्लीनर लगाओ, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे भी आपको वैसे ही करना है, तो 8 एलिमेंट है तो इसके कितने ग्रुप बनेंगे, n by 2 that is 4 by n by 2 that is 8 by 2 that means यहाँ पे कितना बनेगा 4 अगेन। तो सेकेंड 4 एलिमेंट जो रहेंगे आपके सेकेंड हाफ के, जो पहले 4 एलिमेंट रहेंगे वो एक ग्रुप में आएंगे और लास्ट के 4 एलिमेंट जो रहेंगे वो एक ग्रुप में आएंगे। फिर से उसके ऊपर क्या अप्लाई करो, हाफ क्लीनर का लॉजिक अप्लाई करो, ठीक है। सो आपको कुछ ना कुछ एक सॉर्टेड आउटपुट मिलेगा, सॉर्टेड और अनसॉर्टेड आउटपुट मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे सॉर्टेड आउटपुट मिलता है तो आपको यहीं पे ये प्रोसेस रोकनी है। सो यहाँ पे एक ग्रुप में मेरे एलिमेंट थे प्रीवियस रिवीजन में 4, तो 4 by 2 दैट इज 4 by 2 मतलब 2, तो यहाँ पे 3 और 5 का एक ग्रुप बनेगा, 8 और 0 का एक ग्रुप बनेगा, अगेन 10 और 12 का एक ग्रुप बनेगा, 14 और 9 का एक ग्रुप बनेगा एंड सो ऑन, ठीक है। सो इसके ऊपर फिर से हाफ क्लीनर का लॉजिक अप्लाई करो, अगेन ऑब्जर्व दैट वेदर यू आर हैविंग द सॉर्टेड आउटपुट और नॉट, इफ द आउटपुट इज नॉट सॉर्टेड अगेन वी हैव टू अप्लाई हियर द एन बाय टू दैट इज एक एन बाय टू मतलब यहाँ पे एक ग्रुप में प्रीवियस रिवीजन में एक ग्रुप में कितने एलिमेंट थे 2, तो एन बाय टू मतलब 2 by 2, यहाँ पे एन क्या बनेगा अपना 2, सो 2 by 2 दैट बिकम्स 1, सो इंडिविजुअल एलिमेंट जो रहेगा एक एक ग्रुप बनेगा और यहाँ पे आपको फाइनली सॉर्टेड आउटपुट मिलेगा, ठीक है। सो दिस इज द लॉजिक ऑफ बायटोनिक सॉर्टर। इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर अगेन वी विल डिस्कस मोर एग्जाम्पल्स ऑफ